ये कस्टमर को सीएससी सेंटर और ऑनलाइन काम के लिए पीसी चाहिए था। मतलब प्रज्ञा केंद्र में जो भी काम होता सब चीज के लिए। तो भैया इसके लिए प्रोसेसर यूज किया i5 का 6 जनरेशन, रैम 8 GB, 256 GB SSD, एक CPU फैन H110 मदरबोर्ड और ये कैबिनेट। प्रज्ञा केंद्र का काम करने के लिए ये कॉन्फ़िगरेशन बहुत है। तो धड़ाधड़ फटाफट असेंबल करके विंडो इंस्टॉल करके रेडी कर दिए सेटअप को। प्राइस या किसी भी तरह का इंक्वायरी करना हो तो मेरे वेबसाइट पे चले जाना और लेना हो तो डायरेक्ट आ जाना रांची। खैर ये कस्टमर तो रांची से 108 किलोमीटर दूर लातेहार से आए हैं और मेरा वीडियो में इतना प्यार देने के लिए सभी को दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खत्म।